हेलो, तो कैसे हो मेरे मित्रों। आज बना रहे हैं स्पाइसी एस्पैरागस सूची। ये कुकुम्बर और एस्पैरागस हमने फ्राई कर लिया टेम्पुरा में। ये आ गया हमारा बुकारासी एंड राइस मिर्च। कर देंगे हम इसको फोल्ड। तू हो गई 1 2 2 ओ कुड़िए 1 2 2 ओ हो गई मुंडे दी बनाएंगे हम पीस पतंगा वर्गी तू एवें उड़दी ओ हो गई मुंडे दी हिला ते चलदी टुक टुक तू करदी मेकअप तू करदी आ अंग्रेजी पढ़दी किट पिट तू करदी जिम्मे कोइन साडी विक्टोरिया तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नचे पैन दी पूरा लंदन ठुमकदा। थैंक यू सो मच लाइक।